સુરતનાવારાજા ખાતે જીજી ઝળફિયા વિદ્યાલય ખાતે મહિલા પોલીસ માટે જૉન વન દ્વારા караટે ડિફેન્સ પ્રોગ્રામનું આયોજન કરાયું હતું જેમાં મહિલા પોલીસે караટે અંગે માર્ગદર્શન અપાયું હતું સુરત પોલીસ જ્હોન વન દ્વારા જ્હોન વન માં આવતા વિવિધ પોલીસ મથકમાં ફરજ બજાવતી મહિલા પોલીસ કર્મચારીઓને કરાટે ડિફેન્સ પ્રોગ્રામનું આયોજન કરાયું હતું સુરત શહેર પોલીસ જ્હોન વન માં આવતા વરાછા પુણા સારોલી કાપોદરા સરથાણા અને લસકાણા પોલીસ મથકમાં ફરજ બજાવતી મહિલા પોલીસને મહિલા સશક્તિકરણ માટે યોજાયેલા કરાટે ડિફેન્સ પ્રોગ્રામમાં પીસીબી જ્હોન વન અને એસીબી તથા પીઆઈ સહિતનાઓ હાજર રહ્યા હતા शहर पुलिस जोन एक के द्वारा वरा छापुना सारोली काबूका सत्थाना और, अच्छा और लस्काना की सारी महिला कर्मचारियों का हमने अनार्म ट्रेनिंग महिला सशक्तिकरण का एक कैंप आयोजन किया इसमें उनको अनार्म कॉम्पैक्ट की ट्रेनिंग दी गई ये ट्रेनिंग हमने एक बॉर्डर परस्पेक्टिव और एक बड़े विजन के तहत ऑर्गेनाइज़ की है ये ट्रेनिंग तीन फेज में कराई जाएगी पहले फेज में हम महिला कर, सारी महिला कर्मचारियों को अनर्म कॉम्बैट कराटे में ट्रेन करेंगे फिर फेज़ टू में हम इन जितने भी ट्रेन महिला कर्मचारी हैं उनमें से 30-40 महिला कर्मचारियों को आइडेंटिफाई करेंगे जो फ़िज़िकली फिट हैं और फिर उनको अच्छे से ट्रेन किया जाएगा और फिर फेज़ थ्री में स्कूल और कॉलेज रीओपन होने के बाद हम टेंथ और ट्वेल्थ की छात्राओं और कॉलेज की छात्राओं को अन कॉम्बेट ऑफ कराटे में ट्रेनिंग करवाएंगे इसे एक एक ब्रॉडर महिला सशक्तिकरण का जो अभिगम है जो सूरत पुलिस का वो हम पूरे समाज में फैलाएंगे और लोगों को प्रोत्साहित करेंगे कि वो पुलिस फोर्स ज्वाइन करें और एक समाज में अनुकूलता बनी रहे साथ साथ सूरत पुलिस हमेशा सोशल कार्यों में लगी रहती है जैसे नो ड्रग्स इन सूरत सिटी नो साइबर क्राइम इन सूरत सिटी मेरा ध्वज को अर्बन साथ में ये महिला सशक्तिकरण का जो कार्यक्रम है ये ब्रॉडर कार्यक्रम इन सोशल प्रोस्पेक्टिव के तहत किया गया है और हम इस जो कार्यक्रम है उससे समाज में अच्छा मैसेज फैलाने की कोशिश करते हैं